ये आलीशान और सुंदर घर बना सकते हैं, तो आज की इस वीडियो को देखने के बाद आपका ये भ्रम भी टूट जाएगा, क्योंकि दुनिया में ऐसी कई सारी चिड़िया हैं जो अपने लिए इतने सुंदर घर बनाती हैं जिन्हें देखने के बाद आप भी दंग रह जाएंगे। क्या आपने कभी ऐसी चिड़िया के बारे में सुना है जो अपने घोंसले में एसी लगाती है? और क्या आप ऐसी किसी चिड़िया को जानते हैं जो अपने घोंसले को बिल्कुल इंसानों की तरह ही सजाती है? तो चलिए देखते हैं इस दुनिया के सबसे सुंदर घोंसलों को, जिन्हें देख आप भी दुविधा में पड़ जाएंगे कि ये किसी पक्षी ने बनाया है या इंसान ने। नंबर 10, द मोंटेजुमा ओरोपेंडुला नेस्ट। अमेरिका